إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. وقال تعالى في عزمته النبي الكريم في الكلام المجيد والفرقان الحميد في شان حبيب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلاة وسلام عليك يا حبيب الله. محترم بزرگوں, دوستوں, میرے بھائیوں اور میری بچیوں, سب سے پہلے تو آپ حضرات کی خدمت میں اس بات پر مبارکباد پیش کرتے ہیں کہ آپ جس نسبت پر اور جس عنوان پر یہاں پر جمع ہوئے ہیں وہ یقیناً اس اہل ہندوستان کے لیے اس سے بڑی ہوئی عظمت والی نسبت نسبت حقیقت تک پہنچنے کے لیے نہیں ہو سکتی. یہ مجلس سلطان الہند عطا رسول قاصد مصطفیٰ خالق قادان خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ رضوان کی نسبت کی محفل ہے. بالخصوص آپ انہوں پر غور کیجیے کہ ہر آدمی بظاہر اپنے جسم کے اعتبار سے اور اپنے وقت کے اعتبار سے یا اپنے مزاج کے اعتبار سے آج اس محفل میں شریک ہونے کے اپنے کو قابل نہیں سمجھ رہا تھا. یہی ہے, آپ اندازہ کیجیے کہ کوئی پڑوسی کے گھر کی اگر دعوت ہوتی تو آج آپ اس موقف میں تھے کہ وہاں پر شرکت کرتے. اس وقت میں آپ حضرات کا اس عظمت کے ساتھ میں یہاں پر آنا اور اس مجلس میں شریک ہونا, یہ تو یقین کے ساتھ میں آپ کہیں گے ورنہ غیر دیانتداری ہوگی کہ اس محفل میں ہم اور آپ یہاں پر جمع جو ہوئے ہیں یہ راز خواجہ قاجگان سلطان الہند خواجہ غریب نواز رحمۃ الرضوان کی عطا خاص ہے کہ انہوں نے یہاں پر ہم کو اور آپ کو بلا لیا. یہ مت سمجھیے کہ ہم یہاں پر آ گئے ہیں اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نظام بڑے عجیب و غریب ہے. حدیث پاک میں آپ حضرات نے سنا ہوگا, کہ کہیں پر اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشنودی کی مجلسیں جب قائم ہوتی ہے تو ان مجلسوں کے اندر میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے وہ نیک مخلوق اللہ کے علم سے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی اجازت سے فرشتے ان مجلسوں کو گھیر لیتے ہیں, وہاں پہنچ جاتے ہیں. تو جب ذکر کی مجلسوں کے لیے اللہ کی مجلسوں کے لیے ان مجلسوں میں بلائے جاتے ہیں تو پھر اللہ کے محبوب بندوں کی نسبت کی محفلوں کے لیے رب کا معاملہ تو ہر انسان کے لیے وہ اللہ تعالیٰ کا بندہ ہے اور رب ہے, لیکن اولیاء اللہ تبارک و تعالیٰ کے دوست وہ تو ہر بندے کے دوست نہیں ہو سکتے, بلکہ یقینی بات ہے جن کو وہ دوست اپنا بنانا چاہتے ہیں اور جن کی دوستی کو پسند کرتے ہیں ان کو اپنی دوستی کے لیے آگے بڑھنے کا موقع عطا کرتے ہیں, اور جن کو اپنی دوستی کے لیے پسند کرتے ہیں ان کو موقع دیتے ہیں. اس کا مطلب کیا ہوگا کہ سلطان الہند خواجہ قاجگان رو برو آ کر ہم کو اور آپ کو, ہاں یہ بھی تصرف ہے, اولیاء کو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ بھی تصرف عطا فرماتا ہے کہ وہ رو برو آ کر اس لیے کہ وہ عالم حق کے اندر میں ہے اور اس مقام پر ہے صاحب تصرف ہے. اس لیے آپ حضرات نے جماعت خطبوں میں خطیب حضرات سے اس بات کو سنا ہوگا کہ کرامات الاولیاء الحق, خطیب جمعہ کے اندر یہ اعلان کرتا ہے سنزے پاک کو کہ کیا مطلب ہے کہ اولیاء کی کرامتیں اولیاء کے تصرفات حق ہیں اس لیے کہ وہ من جانب رب کی وجہ سے ہوتے ہیں. اب اولیاء کو کسی معاملے کے اندر میں ہم معذور سمجھ رہے ہیں نعوذ باللہ کہ خواجہ قاجگان ہم کو کیسے بلا سکتے ہیں, یہ خواجہ قاجگان خود کیسے آ سکتے ہیں,
या खाजे खाजगान अपना इख्तियार पर कैसे चला सकते हैं? हम तो मैसेज से आए, हम तो बुलाने से आए, तो फिर मैसेज कितनों को पहुंचा, इल्म कितनों को था और कितने अपनी सहूलतों में थे लेकिन नहीं आ सके। तो अब ये अकीदा और ये मामला कि ये बात यहाँ पर कह दी जाए कि खाजे खाजगान ने हमको बुलाया है, तो इस मामले के अंदर में ये बात का जहन में आ जाना कि हम अपने इरादे से यहाँ पर आ गए हैं, मजलिस का ऐलान हो गया तो हम आ गए हैं, नहीं ये बात नहीं है। हाँ, इबादत के लिए आप अल्लाह की तौफीक हो आप चले जाएं, हिम्मत करें तो पहुंच जाएंगे, लेकिन औलिया की निस्बतों के मामलात में रब्बुल आलमीन औलिया के हवाले करता है कि मेरे महबूब बंदो तुम मेरे औलिया, तुम मेरे दोस्त हो, मेरे दोस्त हो, तुम जिनको बुलाएंगे उनको मैं आने दूंगा। मस्जिद अल्लाह का घर है, वहां पर तो चले जाए बंदे, मुसलमान चले जाए, लेकिन अल्लाह के दोस्तों की मजलिसों के अंदर में खुदा का कानून ये नहीं है, बल्कि उनकी मजलिसों के अंदर में उनके आस्थाने पर और उनकी निस्बतों की मजलिसों के अंदर में अल्लाह तौफीक दिया तो हम आ गए। बात कुसूर के एतबार से सही है, उसे इनकार नहीं किया जाएगा, तौफीक अल्लाह की होती है, कोशिश बंदे की होती है, लेकिन आप आजमा कर देख लीजिए कि अपनी कोशिश भी करो और अल्लाह से तौफीक भी मांगो, लेकिन अगर अल्लाह वाले अगर ना चाहे तो रब अल्लाह वालों पर मुसल्लत नहीं करेगा कि मैं इनको भेज रहा हूं। कानून रब का ये है कि अल्लाह तबारक व तआला अपने दोस्तों को ये कहेगा कि उनके आने से तुम खुश हैं, उनको तुम बुलाना चाह रहे हैं। अब मिसाल के तौर पर मेरे बच्चों समझने के लिए बात अर्ज कर रहा हूं, क्या आपके घर पर कोई तकरीब है शादी ब्याह बदर वलीमे की छिले और चट्टी की, तो आप बुलाएंगे, आप जिनको बुला ले बुला ले, लेकिन एक दामादियों में वो भी होंगे कि आपके दामाद को आप कहेंगे कि आप अपने दोस्तों को भी बुला लो, होंगे कि नहीं होंगे, क्या कहेंगे दामाद साहब आप भी अपने दोस्तों को दो चार को बुला लो, जैसे हमारे हुसैन साहब वो फरमाया करते थे कि खानका वालों को भी बुला लो, तो ये तुफेली बने, तुफेली बने नहीं। अब कोई खानका वाला अगर ये सवाल करे कि हमको आप तो नहीं बुलाएंगे, तो वहां पर ये बात कही जाएगी कि तुम खानका वाले होने की हैसियत से खानका के जिम्मेदार जो है उन्होंने बुला दिया तो आ जाना चाहिए था, है कि नहीं। अच्छा, कोई अगर खानका से हम नहीं जिनको बुलाए, अगर वो ये कहे कि हम खानका वाले बोलकर आ रहे हैं तो उन्हें धोखा होगा, तो वहां पर एक चौखट कायम हो जाएगी दोस्तों की दोस्ती के लिए। इसी तरीके से मेरे बच्चों औलिया का मामला है, अमल और इबादत अपनी कोशिश से कर लो, अल्लाह से तौफीक मांगकर कर लो, लेकिन अपने अकीदे के रुख को सही करो। औलिया के निजाम में औलिया की मर्जी के साथ बगैर नहीं चल सकते, तो क्या अल्लाह यहां पर माजूर हो गया? माजूरी की बात नहीं है, कानून है खुदा पाक का, कानून है खुदा पाक का। ये क्या कानून है? हदीस पाक को आपने सुना होगा, मैं इसलिए हदीस और कुरान का भी हवाला दे देता हूं कि ताकि जहन के अंदर कोई बात ना रहे। क़यामत के मैदान के अंदर में एक बेसिंग वाली बकरी, वो सिंह वाली बकरी अगर मारी होगी तो खुदा की बारगाह में जाएगी, तो अल्लाह तबारक व तआला यही कहेगा कि ठीक है उस सिंह मारी ना, मैं माफ कर देता हूँ तो चले जाए तेरी मिट्टी नहीं, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला यूं कहेगा वहां पर कि वो जो सुन किया है सिंह वाली बकरी वो सिंह के साथ में बदला लेने। अल्लाह तबारक व तआला हुकूकुल इबाद में अपने बंदों के हुकूक के मामलात में अगर मैं तुम्हारे ऊपर कोई जुल्म किया हूँ अल्लाह माफ नहीं करेगा, मैं तुम पर बोहतान बांधा हूँ, तुम्हारे बारे में बुरा कहा हूँ, गीबत किया हूँ, तुम्हारा हक तलब किया हूँ, तो ये नहीं होगा कि अल्लाह तबारक व तआला ये कह देगा कि नहीं ठीक है मैं माफ कर देता हूँ, बीच में नहीं आता बंदों के। तो जब आम बंदों के दरमियान के मामलात में रब्बुल आलमीन का कानून ये नहीं है कि वो बीच में नहीं आता, हदीस पाक से साबित है, तो अल्लाह वाले तो अल्लाह के दोस्त हैं, या गौसुल आजम या गरीब नवाज या राजन शाह वली या ताजुल औलिया या पंजतन पाक, हमको
अपने गलत अकीदे और मिजाज के एतबार से अल्लाह की तरफ में मत भेजिए, बल्कि अपने दोस्तों अहलुल्लाह की चौकटों से रखिए पाई। देखो बड़ी जिम्मेदारी की बात अर्ज कर दिया, आप लोगों को भी ये बात का एहसास हो रहा होगा कि रब की इबादत मस्जिद में जाकर नमाज पढ़ लो, कुरान पाक की तिलावत कर लो, आमाल कर लो, तुम्हारी कोशिश और अल्लाह की तौफीक बस काफी है। लेकिन अल्लाह वालों की निस्बतें और उनकी चौपटों से, उनके आस्थानों से फैजियाब, उनकी मजलिसों का मुनक्किद करना, उनकी मजलिसों में शरीक होना, ये नहीं कहना कि अल्लाह हिदायत नहीं दिया नहीं आए। यहां पर रब का मामला रब पर लाकर मत रखो, इसलिए कि रब का कानून यह है कि वो अपने दोस्तों के निजाम के लिए दोस्तों के हवाले करता है, और यह कानून रब कायनात का है। रब का बनाया हुआ कानून है कि तुम वसीला, वसीले को नजरअंदाज अगर कर दिया जाए तो कानून कानून कुरान टूट जाएगा, रब का कानून टूट जाएगा। तो अल्लाह ने वसीला बना दिया, और किसको बनाया वसीला? वसीला जो होता है ना, वसीला समझना, उसूल के एतबार से वसीला जो होता है असल के मुकाबले में कमजोर होता है, असल के एतबार से कमजोर होता है। तो रब तो कमजोर नहीं है, रब को क्या जरूरत थी कि रब रास अपने बंदों को अपना तक क्यों नहीं पहुंचा दिया? कानून की बात कर रहा हूं, कुरान की बात कर रहा हूं। अल्लाह तो मोहताज नहीं था ना कि बगैर वसीले के बगैर और क्या किया? या अल्लाह तो अपने बंदों के बगैर भी तो हमको अपना बना सकता था, लेकिन तूने ये कानून क्यों अटका दिया? ये कानून खुदाबंदी है, औलिया की मोहब्बतें, औलिया की नस्बतें, आले रसूल आले अली और औलाद अली के निजाम, ये कानून खुदाबंदी है। अल्लाह तबारक व तआला ने कानून क्या बना दिया कि वबतगु इलैहिल वसीला, मुझ तक पहुंचना चाहते हो तो वसीला तलाश करो। और वसीला क्या है? पंजत अल्फाक है, आले अली और औलाद अली है, वह सुखाजा है। अब किस वसीले को अल्लाह तबारक व तआला ने फरमा दिया कि वसीला है, और कोई अगर वसीले को नजरअंदाज कर दे तो खुदा की बारगाह में वो मुजरिम होगा कि नहीं होगा? पहुंच पाएगा रब तक? और खुदा उसका अपने पर पहुंचना कबूल करेगा? क्या कहेगा? उछल कर कूद कर आने वाला चोर होता है। अगर शरीफ मेहमान बनकर आ रहे हो तो दरवाजे से आओ, अगर चाहिए आपके घर का दामाद है लेकिन दीवार कूद कर आ जाए, शक में आएगा कि नहीं? खेलो तमाशा नहीं है औलिया का निजाम, ये तो गरीब नवाज का करम है कि कान कान मोहम्मदी से यह खैरात घर घर को बट रही है। इसलिए ख्वाजा खाजगान ये फरमाते हैं कि मनकिबत के अंदर कान कान मोहम्मदी के जरिए से, ये ऐसी इत्तेफाकी बात नहीं होती बल्कि सदका घर घर बट रहा है। किस बात का? किस बात का? कि खुदा के कानून के, खुदा के तहत, खुदा की मर्जी के साथ खुदा तक पहुंचो। इसके लिए आज उम्मत भूल चुकी थी, उम्मत इन हकीकतों से दूर हो चुकी थी, जहां थे वो महदूद और बिल्कुल छुपे हुए हो चुके थे। लेकिन ख्वाजा खाजगान अताए रसूल ख्वाजा गरीब नवाज का, मेरे सरकार का ये करम है कि उन्होंने ईमानदारी से, आप हजरात बताओ कि खानकाह मोहम्मद को सुरखाब के पर नहीं लगे, लेकिन इस माने के अंदर में कि ख्वाजा खाजगान ने अपनी चौखट करार दिया तो हमको कोई इसके अंदर में शको शुबे की और कहने के अंदर में कोई हमको तामुल नहीं हो सकता कि उनकी चौखट की अजमत की वजह से ये बात अलग ऐलान कह सकते हैं कि इस मदनी सदी के अंदर में खानकाह के जरिए से गरीब नवाज का सदका घर घर पर पहुंचने का निजाम, घर घर तक पहुंचने का। और सिर्फ ख्वाजा खाजगान का या गौसुल आजम का ही मामला, ये तो नूर नगा सर के दो आंख है और ये सर के ताज है, लेकिन इन औलिया इकराम का मामला, उनकी आल का मामला, चाहे वो राजन शबरी हो या ताजुल औलिया हो, हजरत यूसुफैन हो या बाबा फरीद हो, बाबा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी हो के महबूब निजामुद्दीन औलिया हो, इन सब उनकी नस्बतों उन सीढ़ियों को याद रखने का निजाम खानकाह मोहम्मदी का है। तो
तो समझ में आएगा कि कितना बड़ा इनाम है ख्वाजा खाजगान का। अब कहने में तो कोई तामुल नहीं होगा, इसलिए बिंदास कहिए कि जिनको न समझ में आए, जिनको न समझ में आए वो जाकर देखे खानकाह मुहम्मदी को, बढ़ता है हरी नवाज का सदका घर घर। बेशक बेशक। और ये उनका करम है खुदा की कसम, किसी का इसमें किसी की सलाहियत जरिया किसी को भी बना दो। तो वो जो बात मैंने कुरान पाक की अर्ज की थी कि अल्लाह तबारक व तआला ने कानून बनाया है कि हिदायत और इबादत और तौफीक के मामलात के अंदर में बंदा नियत करे, कोशिश करे, जाओ इबादतें कर लो, लेकिन दोस्तों के मामलात के अंदर में जब आओगे, दोस्ती का रब्ता और खुदा पाक का कानून अलग है। वहां पर तो अल्लाह अपने को बाजू कर लेगा, बड़ी बात कर रहा हूं, और कुरान हदीस की रोशनी में कर रहा हूं, वहां तो बाजू कर लेगा नहीं, कानून तो मेरा ये है, कानून के साथ में आओ, कानून के बगैर आइए आइए। कानून तो मेरा यही है, ऐसे ऐसे बोलिए वो कैसे कानून तो रब्बुल आलमीन ही का है। समझ में आ रही है बच्चों? इबादतों के लिए, नमाज के लिए, दीन पर चलने के लिए, कुरान पाक की तिलावत के लिए, ये सारे आमाल के लिए बंदे की कोशिश और रब की तौफीक दो शराइत है। लेकिन अहलुल्लाह की निस्बतों के लिए खुदा का बनाया हुआ कानून अलग है। वबतगू इलैहिल वसीला के जरिए से रब्बुल आलमीन, वसीला सीढ़ियों को कहते हैं, वास्ते को कहते हैं, वास्ता दर वास्ता। तो खुदा पाक का कानून यह है कि जहां मेरे दोस्तों की बात आएगी तो वहां सिर्फ तुम्हारा इरादा अल्लाह की तौफीक पर मुनसिब मत रखो, बल्कि यहाँ पर दरमियान में अपने दोस्तों की मर्जी, उनकी चाहत को खुदा पाक ने रखा है। इसलिए गौसुल आजम के नस्बत की महफिलें या उनके दर की हाजिरी, राजन शाह वली की मोहब्बत में उनके नस्बत की महफिलें हो, शिरकत करना हो या अपने घर में करवाना हो या उनके आस्थाने पर पहुंचना हो। इसी तरीके से सुल्तानुल आका जी ख्वाजा खाजगान ख्वाजा गरीब नवाज रहमत रिजवान की मजलिस में शिरकत हो या उन मजलिसों को अपने घर पर रखना हो या उनकी चौखट पर हाजिरी होना हो, इसके लिए हमारी कोशिश रब की तौफीक है दो शर्त नहीं है, बल्कि खुदा की तीसरी शर्त यह है कि वो अपने दोस्तों को कहेगा कि आप भी पसंद करते हैं इनको बुलाना, बगैर उनकी मर्जी के नहीं जा सका। इसलिए बाद आरिफी ने कहा, बाद आरिफी कह ये मदरसा नहीं मस्जिद नहीं कि जहां तेरी कोशिश और रब की तौफीक, ये अल्लाह के दोस्तों का निजाम है, नाज वालों का निजाम है। यहाँ पर बंदे की कोशिश भी हो, अल्लाह की चाहत भी हो, तो ये दो चीजें दीन में काफी हो जाएगी। लेकिन अल्लाह अपने दोस्तों के निजाम में किसको आने की तौफीक देंगे, किनको उनकी चौखटों पर जाने की तौफीक देंगे, किनको गरीब नवाज की नवाजिश अदा की जाएगी, किनको इन महफिलों में जाने की और किनको अपने घरों में इन बुजुर्गों के निस्बतों की महफिलें या उनके याद की महफिलों के अंदर में अपनी कोशिश अल्लाह की तौफीक से नहीं, बल्कि दोनों चीजों के साथ में तीसरा कानून रब का ये हो जाएगा, वब तगू इलैहिल वसीला, वो फिर अपने दोस्तों की मंशा में मालूम करेगा। तो जो बात मैंने शुरू में अर्ज की थी मेरे बच्चों कि जिस जौक और शौक के साथ में यहाँ पर हमारा अपनी नवाज की नस्बत की महफिल पर हम आए नहीं है, बेशक रब की तौफीक है, तुम्हारी जस्तजू जरूर होगी, लेकिन ये ऐलान है इस बात का कि सुल्तानुल हिंद ख्वाजा खाजगान ने पसंद किया है और उन्होंने इस बात की सनद दी है कि तुम्हारी कोशिश और तुम्हारी सच्ची तलब की बुनियाद पर हम अपनी पहचान और अपनी शराब देने के लिए अपने निस्बत की महफिल पे शिरकत का तुम्हें मौका दे रहे हैं। सुभान और खुशकिस्मती से आज छिड़ी शरीफ है, सुल्तानुल हिंद ख्वाजा खाजगान के उर्से शरीफ की महफिल है और आज के उर्से शरीफ की महफिल है कि हिंदुस्तान नहीं बल्कि सरजमीन पर सुल्तानुल हिंद का मुकाम सिर्फ इंदर बली नहीं है, ये बात अलग है कि हिंदुस्तान खालिजी का मुल्क है, वलियुल हिंद नहीं बल्कि हिंदुस्तान मुल्क है, लेकिन सिर्फ मुल्क हिंदुस्तान के वली नहीं है,
بلکہ سلطان الہند کا معاملہ یہ ہے کہ جہاں جہاں تک سورج کی روشنی ہے اور چاند کی کرنیں پہنچتی ہے اور دین دین حق اور پنجتن پاک کا نظام اور حق پہنچتا ہے وہاں پر سلطان الہند کی نسبت ضرور ہے۔ اسی لیے تو ایک ہی سفر کے اندر میں 90 لاکھ انسانوں کو قبول کروایا تھا، یہ تصرفات کسی اور کے ذات میں ملیں گے۔ تو جب ایک سفر میں یہ ہو سکتا ہو تو پھر 800 برس کے اندر بھی کیا کچھ دنیا میں سلطان الہند کا فیض تقسیم نہیں ہو رہا ہے؟ تو خوش قسمتی میرے بچوں میری بچیوں، کل کے آپ حضرات رات بھر جاگے ہوئے رات کی محفلوں میں، خوش قسمتی ہماری یہ کہ اپنی یاد کے اندر میں رات خانقاہ محمدی کے اندر میں سماع کی محفل کے اندر میں وہاں کے پروگراموں کے اندر میں شرکت کا موقع بھی ملا، اور آج آج دن بھر کی اپنی مصروفیات مشغولیاتوں میں رہے، لیکن اس کے باوجود یہ تمہارا اس ذوق اور شوق کے ساتھ میں میرا تمہارا یہاں پر پہنچ جانا، اس کو اپنی چاہت اور اپنی خواہش اور یہ اپنی کوشش پر مت ڈالو، بلکہ راز خدا پاک کی قسم اللہ کی توفیق کا اس کا انکار نہیں ہوگا، تمہاری کوشش کو بھی کسی درجے مانوں گا، لیکن اس سے بڑی چیز قرآن و حدیث کے حوالے دیا نا جی میں، اس سے بڑی چیز سلطان الہند غریب نواز کی چاہت کا اشارہ ہے۔ یا غریب نواز ہمیں سے کسی کو محروم نہ فرمائیے، یا غریب نواز اولیاء کا ایک قانون ہے جس کو امت نے 50-60-70 سال کے اندر میں تھوڑا سا نظر انداز کیا، تو آج بے دینی دین کا رخ اختیار کر لی اور دین کو لوگ بے دین سمجھ رہے ہیں، اجالے کو اندھیرا اور اندھیرے کو اجالا سمجھ رہے ہیں۔ کیوں؟ کہ کرپشن جو تھا اصل، جن کی نسبت بغداد سے تھی، جن کی نسبت مدینے سے تھی، جن کی نسبت بنجدن پاک سے تھی، اور جن کی نسبت جو کنکشن مدینے کی چوکھٹ سے تھا، وہی سے کٹوا تو رہا کیا ہے؟ ہندوستان میں دین کہاں سے آیا تھا؟ مدینے کی خیرات لے کر تو سلطان الہند چراغ ایمان تو غریب نواز اس ملک میں لائے ہیں۔ بات اہل بغداد کی، مدینہ اور مکے والوں کی نہیں ہے، لیکن ہم ہندوستانیوں کے لیے، ہمارے لیے تو نور نبوت کا اصل مرکز تو خالق خالقان کی چوکھٹ ہے۔ جو اس چوکھٹ اس نسبت کو نظر انداز کر دے وہ اجالے والے نہیں ہیں بلکہ اندھیروں میں بھٹکنے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ پوری امت کو اور انسان کو خالق خالقان کی چوکھٹ کی قدر کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے بچوں یہ بات سمجھ لیا، شریعت اور عبادات اور اعمال کے اندر میں تمہاری کوشش اللہ کی توفیق دو چیزیں ہیں، لیکن اولیاء کی نسبتوں پر، اولیاء کے فیض کے لیے، اولیاء کی بارگاہوں کی حاضری، ان کے چوکھٹوں سے فیضان کا حاصل کرنا اور ان کے نسبتوں کی محفل میں جانا اور ان سے اپنی نسبتوں کا قائم کرنا، یہ دو چیزیں نہیں بلکہ وہاں پر رب کا قانون قرآن و مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَبْتَغُوا إِلَيْهِ الْوَسِيلَةَ، وسیلے کو تلاش کرو، ڈائریکٹ مت آؤ، ڈائریکٹ داماد اگر دیوار کود کر آ جائے تو شک والا قرار دیا جاتا ہے، تو رب کیسے اس کو برداشت کرے گا؟ بلکہ وہاں پر تو قانون بنا دیا کہ تم راستے سے آؤ، اور جو راستے کو نظر انداز کر دے خدا کی نظر کے اندر میں گمراہ، خدا کی نظر کے اندر میں بھٹکا ہوا، اللہ تبارک و تعالیٰ پوری امت کو یہ حق رخ عطا فرمائے۔ اس کے لیے میرے بھائیوں، میرے دوستوں، میرے بزرگوں اور میرے عزیزوں، ان محفلوں کو، ان مجالسوں کو، ان نسبتوں کو، اس کو ایک سطحی اور رسمیت کی طرف میں مت دو، بلکہ گہرائی کے ساتھ میں ان نعمتوں کے اوپر خدا پاک کی بارگاہ کے اندر میں ہم شکر ادا کریں۔ یہ بے حیثیت ہیں، کوئی حیثیت نہیں۔ منیر بھائی نے بڑی اچھی بات کہی، جب سے میں 2-3 مرتبہ اس پر غور کیا ہوں کہ ابھی سارے نظاموں میں چلتے ہوئے بھی اچھی چیز کہیں پر چمکتا ہوا ہیرا مل جائے تو آدمی نظر انداز کرے گا کہ نہیں، تو ہم تو جا کے شوروم میں لیں گے، نہیں جہاں بھی مل جائے لے لینا چاہیے۔ کہ ان سارے تنقید کے نظاموں میں چلتے ہوئے بھی اپنے کو باکمال کچھ مت سمجھو، کیونکہ ہم تو بھکاری ہیں، ان کی نوازشوں، ان کی خیرات پر ہمارا گزارا ہے۔ سمندر کے قریب قطرہ پہنچے، قطرہ اس انتظار کے اندر میں رہے کہ سمندر موقع دے تو یہ قطرہ سمندر میں مل جائے گا تو سمندر کی نسبت اس کو حاصل ہو جائے گی۔ ہم قطرے سے بڑھ کر نہیں ہیں، اپنے کو کچھ ہمیں سمجھنے کا حق نہیں ہے، یہ تو ان کی عطا اور ان کی توفیق ہے کہ وہ اپنی نسبتوں کے لیے ان کی نسبتوں پر جڑنا اور ان کی نسبتوں کے ساتھ وابستگی کا موقع دے رہے ہیں، ورنہ نہ چاہیں گے نہ چاہیں گے تو وہ تو ایسے صاحب تصرف ہوتے ہیں۔ سلطان الہند کا معاملہ، غوث العظم کا معاملہ، یہ تو چاند و سورج ہے جن کی تمثیل نہیں، ہاں کسی مثال کو نہیں دیا جا سکتا میرے آقاؤں کے معاملات کے اندر میں، لیکن
उनके औलिया और उनके नुमाइंदों का भी मामला जो होता है, उनके नुमाइंदों का भी मामला जो होता है, सरकार राजा चलदी का मामला ले लीजिए, बाजार को महीने में कितने मरतबा जाते हो, अगर वलीमे की कितनी महफिलों को अटेंड करते हो, करते कितने सफर करते हो, जिंदगी का जायजा लेते। लेकिन उस चौखट की आस्थानी की हाजिरी उनके बगैर चाहे नहीं हो सकती ना जी। और जिस दिन बुलाना चाहते हैं उस वक्त में उतने ही के वक्त से इरादा शुरू हो जाता है, लख लखा लग जाता है, ऐसा महसूस होता है कि जैसे मछली को गल डालकर पानी के बाहर खींचा जा रहा है, इस गंदी दुनिया से निकाल कर अपने आस्थाने पर बुलाते हैं वो। वरना फिर बेनियाजी की अगर बात हो तो पास में रहने वाले कितने लोग होंगे और कितने खेती बाड़ी कारोबार करने वाले भी होंगे जो आस्थाने को देख कर भी गुजर जाते हैं लेकिन जाने की तौफीक नहीं मिलती ना। और यही मामला सुल्तान में हिंद का तमाम औलिया का है, वहां के वासी होते हुए भी महरूम होते हैं। इसलिए मेरे बच्चों, कानून शरीयत और कानून तरीकत के मुताबिक मैंने जो अर्ज किया कि शरीयत के मामलात में मैं हल्का करना खुदा की कसम मकसूद नहीं है, वो अहले तरीकत और औलिया का नाम लेवा हो ही नहीं सकता जो जर्रा बराबर शरीयत के मामलात को हल्का करने की कोशिश करे। खुदा की कसम, शरीयत तो नाज करती है अहले तरीकत पर, अहले तरीकत को शरीयत का क्या ताना दोगे, वो अहले तरीकत नहीं है जो शरीयत को हल्का करे, बल्कि शरीयत को जब जरूरत पड़ी अहले तरीकत ही है जो मैदान में आकर अपने जान और अपने खानदानों को दाव पर लगाया है। वो तो हुसैनी और हसनी सादात और ये गौसो ख्वाजा है जिन्होंने कहे कर नहीं बल्कि अपने खानदानों को दीन की आदियारी के लिए कुर्बानियां दी और क्यामत तक देते रहेंगे। इसलिए हमारी और आपकी खुशकिस्मती ये है कि महफिलों की कदर करें, अपने अपने घरों के अंदर में महफिलों का इंतजाम करें और जहां पर भी जैसे मौका मिल जाए वहां की महफिलों के अंदर में शरीक होने की कोशिश करें। तो वो बात तो समझ में आ गई ना बेटा कि दीन और शरीयत के मामलों के अंदर में तुम्हारी कोशिश अल्लाह की तौफीक दो शर्त है। एक नई चीज महसूस होगी लेकिन उसके दराज में देख चुका हूं हजरात को कुरान और हदीस की सूरत में। लेकिन जहां पर अल्लाह के अपने दोस्तों का मामला आगा, औलिया की नस्बतों का, औलिया की आस्थानों का, औलिया की, ये नहीं कहना इतना इल्म जानने वाले ना कि इतना अमल करने वाले, क्या उनको ये नहीं मालूम कि मालूम रहने की बात नहीं है बल्कि वो औलिया की मर्जी नहीं होती है। अल्लाह अपने दोस्तों के मामलात में अल्लाह अगर चाहे भी उसकी कोशिश भी हो तो वहां तीसरी बात अल्लाह तबारक तआला इला कर देगा कि वो अपने दोस्त की मंशा को मालूम करेगा कि इनको तुम आने पर पसंद करोगे, पसंद अगर हो तो फिर उनके लिए रास्ता अल्लाह की तरफ से आसान किया जाएगा। अगर वो अल्लाह के दोस्त सुल्तानुल हिंद खाजे खाजगान या राजनशाह वली या कुल औलिया वो ये कहे कि नहीं, तो अल्लाह की तौफीक इसकी कोशिश के बावजूद उन चौखटों से फायदा हासिल नहीं कर सकता होगा। खानदानी वाबस्ता होगा चौखटों से, खानदानी होगा वाबस्ता, लेकिन इन निजामों के साथ में फैज का उसका कोई रास्ता नहीं खुलेगा। इसके बरखिलाफ में जिनको वो चाहेंगे, जाहिरी सूरत के अंदर में कोई अजबाब उनके पास नहीं होंगे, जाहिरी सूरत में कोई अजबाब उनके पास नहीं होंगे, लेकिन ये औलिया अल्लाह के दोस्त साहिब तसरुफ होते हैं। इस माने के इतना तसरुफ उनको होता है जैसे खतीब जुमा के खुतबे के अंदर में कहता है अल करामतुल औलिया अल हक, ये अकीदा अहले सुन्नत वल जमात, ये शियाओं का अकीदा नहीं है, सुनियों के अकीदे की बुनियाद इस बुनियाद पर है कि औलिया की करामत हक है। शिया और राजी अकीदों को नहीं मानते, औलिया की अजमतों को नहीं जानते वो, लेकिन अहले सुन्नत वल जमात ये खतीब हर मेंबर के ऊपर ये जरूर आपको खुतबे के अंदर में सुनाएगा कि औलिया की करामत हक है का मतलब क्या है कि औलिया से वो सब कुछ हो सकता है जो रब से हो सकता है। यहाँ ये नहीं कहना कि औलिया से कैसे हो सकता, क्योंकि औलिया मिन जानिबिल्लाह खुदा के तसरुफात के पैकर और मुजाहरा करने वाले होते हैं, अल्लाह उनके हाथों पर करवाता है अपनी कुदरत का इजहार, तो अल्लाह मजबूर नहीं है कि इतना ही कराए उतना ना करवाए। वो मुर्दों को जिंदा भी कर सकते हैं, वो रू बरू भी किसी के साथ में आ सकते हैं, बात भी कर सकते हैं, किसी की मदद भी कर सकते हैं, किसी को बुला भी सकते हैं, किसी को हटा भी सकते हैं, इंसानों को अपना तसरुफ जिंदों को नहीं हो सकता जितना मेरे इन आका और औलिया इकराम को तसरुफ होता है। अभी चांद भी सुनाया था एक मनकबत लिखे राजेश वली की खिदमत में, जरा कोशिश पसंद आई सुनिए बड़े मियां को हमारे हजरत को, तो बोले के बशारत के अंदर में सुनाया आगे बढ़ो चौखट को जाकर पकड़ लो, ये चौकियों को छोड़ो कोई काम आने के लिए
अगर इनके अंदर में रहकर अगर अपने रुख को इनकी तरफ में रखोगे, अगर उन निजामों को नजरअंदाज करोगे ना, नहीं सरकार की चौखटों को पकड़ लो और या के पास की हाजिरी उनके चौखटों बजाकर अर्ज करो कि नहीं सरकार गलती हुई माफ कीजिए, अपने फैज अपने निस्बत की निस्बत हमें अता कीजिए। फिर वो अपनी तरफ से और ये औलिया कौन होते हैं मालूम है, अपने जहन में नहीं रखी जाना कि ये सिलसिला ये पीर और ये मुर्शिद नहीं है। वहां पर जाकर इसके सरकार उस हक को देने के लिए हम चाहते हैं अपनी सच्ची तलब के साथ में हमको वो दामन अता कीजिए, तो फिर औलिया के तसरुफ के मुजाहरे ऐसे होते हैं कि ये नहीं बल्कि तुम कौन तक पहुंचाएंगे या उन कामिलीन को तुम्हारी जात तक पहुंचाएंगे। ये तो ऐसे साहिब तसरुफ होते हैं, सरकार राजन शबली ही क्यों ना हो, ये ऐसे साहिब तसरुफ होते हैं कि हजरत खिजर को भी तुम्हारे पास से भेज सकते हैं। ऐसी चौखटों को नजरअंदाज करना ये हमारी गुमराहियत की दलील है। इसलिए मेरे बच्चों अल्लाह तबारक व तआला मुझ और आपको इन महफिलों की कदर की तौफीक अता फरमाए, आमीन आमीन। और वो जो शेर में बात आ गई थी चांद भाई के मंतबत के अंदर में, उसके खुलासे के अंदर मैंने ये बात अर्ज की है। अल्लाह तबारक व तआला कल की छठी शरीफ की महफिल तो आज आनी होगी, उसके बाद में आज भी यहाँ पर आ गए, अब इसके बाद में अपने अपने घरों के अंदर में पूरे जौक और शौक रस्म के दर्जे में नहीं जबरदस्ती के लिए पीर बोल रहे ना, अब पीर मोड़ लेंगे ना तो तुम्हारा पीर इसमें तो रब की रजा के दरमियान में पीर को तुमने ला दिया, गुमराह हो जाओगे। अपनी रब्बत के साथ में हमारी निस्बत है सुल्तान के हिंद से, उनकी नवाजिशों का समंदर और करम का दरिया हमारी तरफ में मुतवज्जे है और हम उनके नाकदरे नहीं हो सकते। इसलिए इस अजमत के साथ अपने अपने घरों के अंदर में अलग ऐलान, अपने खानदानों को अपने घरों को मधु करो और अपने दोस्त अहबाब को और वो चश्मा अपने अपने आंखों से उतार दो। क्यों? औलिया का चश्मा मसलक को जमातों का चश्मा नहीं होता, गैर वो किसी को नहीं, गैर तो सिर्फ और सिर्फ खुदा के गैर को वो गैर समझते हैं। इसलिए हर इंसान को अगर हमने ही ये चश्मा लगा दिया कि वो तो जमात के वो जमात के वो जमात के वो मसलक के वो, ये निजाम ये सही निजाम नहीं है, बल्कि वो कुछ भी होंगे लेकिन हम तो कलमा पढ़ने वाले की वजह से कलमे की निस्बत पर दुनिया के मालिक की निस्बत पर हम उसको अपना भाई समझकर उनको इन निजामों के करीब लाने की कोशिश करेंगे। इसलिए मेरे बच्चों अपने अपने घरों के निजाम तय करो, जिन हजरात के घरों के अंदर में मजलिसें होनी जा रही है वो शाही साहब के पास अपने अपने घरों को तारीख देकर तारीख ले लें उसकी मुनासिबत के साथ में इंशाअल्लाह, क्योंकि घर घर बढ़ता है खानकाह हदीस से सदका गरीब नवाज का, सिर्फ ये जो कह दिए इसको नहीं बल्कि अमली तौर पर वो मुरीद बड़ा महरूम और बड़ा बदनसीब है कि जिसको अपने घरों में सब कुछ का तो मौका मिल जाए लेकिन मेरे उन आकाओं की निस्बतों के सबूत के लिए उनके करम के शुक्राने के लिए अपने घरों की एक महफिल घंटे दो घंटे की महफिल के लिए अपने घर को न खोले। इसलिए आप हजरात से इस बात की गुजारिश है कि जरूर इंशाअल्लाह अपने घरों के अंदर में महफिलें खाजे खाजगान के निस्बत की महफिलें, ये इस जमाने की सबसे बड़ी जरूरत है उम्मत के अकीदों की हिफाजत के लिए। ग्यारहवीं शरीफ भी है, छठी शरीफ भी होने की जगह होती है, मिलाद पाक का निज़ाम भी होता है, ये भी बड़े सहारे हैं, लेकिन क्या सुल्तान रहीन जिनकी रईयत में और जिनकी हम रईयत है उनका हक हमारे ऊपर नहीं है कि इन छठी शरीफ की महफिलों को गली गली में किया जाए। इसलिए मेरे बच्चों अपने घरों के अंदर महफिलों को तय करने की तारीख लेकर रोजाना की महफिलों के अंदर में शरीक भी होया करो और फिर अपनी जस्तजू के साथ खुदा की तौफीक के साथ खाजे खाजगान सुल्तान हिंद की बारगाह के अंदर अर्ज कर देना कि ये ख्वाजा जी हमको भी अपना समझकर और अपना बनाकर हमको आपके निस्बत की महफिलों को लेने और उस खैरात के मांगने के लिए हमें महफिलों के अंदर में हाजिरी की तौफीक अता फरमा दी। आमीन। ठीक है, अल्लाह ताला आपके साथ सबको आगे।